अस्सलाम वालेकुम। फूड एंड ट्रैवल पाकिस्तान में खुश आमदीद। हम निकल रहे हैं होटल से और आज इंशाल्लाह विज़िट करेंगे बालाकोट और गढ़ी हबीबुल्ला की तरफ। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहें, इंशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत सीन्स आने वाले हैं वीडियो में। यहाँ पर चाय के लिए स्टॉप करेंगे। इंशाल्लाह चाय पीने के बाद हमारा सफ़र जारी रहेगा। अस्सलाम वालेकुम। हम
पहुंच चुके हैं जी दरियाए कुनहार के पास। तो इंशाल्लाह जाते हैं दरिया के पास भी और आपके साथ दरिया के मनाजिर भी शेयर करते हैं। ये जी दरियाए कुनहार का खूबसूरत नज़ारा।